हेलो दोस्तों, सभी को जय हिंद। हम लोग रनिंग करने गए थे और ये देखिए पथरगामा 4 लाइन का रास्ता है। तो हम लोग रनिंग करने गए थे 4 बजे और अभी रनिंग करके हम लोग घर की ओर जा रहे हैं। तो यहाँ रनिंग करने हम लोग देखिए ये सब मेरा दोस्त है, ये सब गया था। तो आज हम लोग रनिंग किए 5 किलोमीटर और ये सभी 5 किलोमीटर रनिंग किया। तो पूछते हैं किसी सबसे रनिंग करने में कितना कैसा लगा? बहुत अच्छा बुझा रहा है, थोड़ा फ्री हो जा रहा है पूरा। उनको सेहत के लिए बहुत अच्छा है। देखिए रनिंग बहुत अच्छा, सेहत के लिए बहुत अच्छा है। तो बहुत अच्छा बात है, आप लोग रनिंग कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, सभी को जय हिंद।